आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस कैंपस के स्लीपर का। काफ़ी खूबसूरत स्लीपर है। ये जो है सो 300 में हमको दिया है, फ्लिपकार्ट से आया है और इसका हम लोग अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। गो क्रेजी कैंपस। और ये स्लीपर काफ़ी खूबसूरत है। ओह माय गॉड, हमें ये जो इसका लोगो है इससे काफ़ी खूबसूरत लगता है। कैंपस का लोगो हमको अच्छा लगता है, ब्रांडिंग। ये लोगो कैंपस का काफ़ी खूबसूरत है और टिकाऊ भी होगा। पार्टी वियर स्लीपर। Thanks for watch. Please subscribe my channel.